खांसने को इंग्लिश में कफ कहते हैं। हिचकी आने को इंग्लिश में हिकअप्स कहते हैं। खर्राटे लेने को इंग्लिश में स्नोरिंग कहते हैं। छींकने को इंग्लिश में स्नीज कहते हैं। नाक सुड़कने को इंग्लिश में स्निफल कहते हैं। हांफने को इंग्लिश में गैस्प कहते हैं। करहाने को इंग्लिश में ग्रोन कहते हैं। डकार आने को इंग्लिश में बेल्च कहते हैं। जम्हाई को इंग्लिश में यौन कहते हैं। फॉलो फॉर मोर